नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फैमिली ब्लॉगर शर्मिष्ठा। मैं आज बनाऊंगी तंदूरी चिकन, जो कि सबका ही फेवरेट है, मेरा बहुत फेवरेट है। और मैं पहले बनाई थी एक बार तंदूरी चिकन, वो माइक्रोवेव में नहीं बनाई थी, बिना ओवन की बनाई थी। आज मैं ओवन में बनाऊंगी और इसमें थोड़ा भी ऑयल नहीं जाएंगे, ये हेल्दी भी है। और जो फ्रेंड मेरा पहले वीडियो नहीं देखा है, मैं उसका लिंक नीचे दे दूँगी, आप देख लीजिएगा, वो भी बहुत ही टेस्टी था। तो आज मैं थोड़ा अलग प्रोसेस में बनाऊंगी। ये भी बहुत इजी रेसिपी है, सबको अच्छे लगेंगे क्योंकि ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। तो जो फ्रेंड मेरे ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। और जो आपका फ्रेंड सर्कल में प्लीज़ ये शेयर कर दीजिएगा मेरा वीडियो। और जो फ्रेंड मेरा नए हैं, प्लीज़ नए देख रहे हैं मेरा वीडियो, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और सब्सक्राइब के पास एक बेल बटन है, घंटा टाइप एक सिंबल है, उसको आप क्लिक कर दीजिएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। मैं जब वीडियो डालूंगी तो आपके पास पहुंच जाएंगे नोटिफिकेशन। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ तंदूरी चिकन। तो चलिए, तो तंदूरी चिकन बनाने के लिए जो लगेगा मैं आपको दिखाती हूँ। पहले जो लगेगा वो है चिकन। आप देख सकते हो चिकन को मैं मिडिल से ऐसे करके कट कर लिया। आपको वो दुकान से ही करके देगा, पीस ऐसे होना चाहिए, ऐसे बड़ा बड़ा। और लगेगा दही। दही को मैंने अच्छी तरह से ऐसे फटा लिया। और लगेगा स्वाद अनुसार नमक, गरम मसाला पाउडर, ये केसरी मेथी है, ये लाल मिर्च पाउडर, ये लहसुन का पेस्ट है, ये जीरा पाउडर है, ये अदरक पेस्ट है, और ये हल्दी है, और ये है नींबू। ये चीज़ मुझे अभी लगेगा इसको मिक्स करने के लिए, तो मैं मिक्स करती हूँ। अभी मैं दही थोड़ा ज़्यादा ले लिया है क्योंकि मेरा कम था। अभी इसको मैं अच्छी तरह से सब मसाला देके एक मिक्स बनाऊंगी। फिर मैं इसमें दही दिया, फिर दूंगी नमक। आपका चिकन कितना है क्वांटिटी, उसके हिसाब से आपको देना है। अभी मैं दूंगी केसरी मेथी, अभी मैं दूंगी लहसुन का पेस्ट। मेरा थोड़ा ज़्यादा है चिकन, तो इसलिए मुझे मसाला थोड़ा ज़्यादा देना पड़ रहा है। मैंने अदरक दिया। अभी जीरा पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये आपके हिसाब से कितना तीखा आप खा सकते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च में उतना तीखा नहीं होते। और मैं दूंगी गरम मसाला, ब्लैक पेपर भी आप आपके हिसाब से दीजिएगा। ब्लैक पेपर से एक अलग सा एक स्वाद आता है, टेस्ट अलग सा आता है। और दूंगी मैं हल्दी। मेरा अभी सब अच्छे से मिक्स हो गया, मैं इसको मिक्स करूंगी, लेकिन नींबू मैं चिकन में ही दूंगी। फिर इसमें नींबू दूंगी चिकन में। अभी मैं मेरा पूरा जो चिकन है इसको नींबू के रस से अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। और ये जो मसाला है, ये मसाला में एक एक करके चिकन दे के अच्छी तरह से चिकन में मसाला घुसना चाहिए, इसलिए मसाला पूरा लगाऊंगी। अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए चिकन में, चिकन का अंदर पूरा एकदम पीसेस में अंदर अच्छे से मिक्स करना चाहिए। चिकन में पूरा मसाला मिक्स करना हो गया है। अभी इसको 4 से 5 घंटे तक मुझे फ्रिज में रखना है, फ्रीज़र में नहीं, फ्रिज में नॉर्मल में रखना है।
तो मैं उसके बाद इसका तंदूरी जो करना है मैं आपको दिखाऊंगी कैसे करके मैं ओवन में करती हूँ। मैंने चिकन को 4 घंटे के लिए मैरिनेट कर लिया है। मैंने फ्रीज में रख दिया था इसको, तो मेरा 4 घंटे अभी हो गया है। तो अभी इसको मैं ग्रिल करूंगी। तो मैं कैसे करके ग्रिल करती हूँ मैं एक एक करके आपको प्रोसेस दिखाती हूँ। मैं अभी माइक्रो ओवन के 1 मिनट के लिए गर्म कर लूँगी। मैं 1 मिनट दे रही हूँ। ऐसे आप नॉर्मल में 1 मिनट दीजिएगा। फिर मैं स्टार्ट करती हूँ इसको। मेरा अभी ये गर्म हो रहा है। तो 1 मिनट में इसको छोड़ देते हुए गर्म हो जाए, उसके बाद मैं ग्रिल करूँगी। मैं बटर को थोड़ा ब्लेंड कर लिया है, ये देखिए अभी ये भी हो रहा है। तो मैं ये बटर को अभी मैं इसमें लगाऊंगी ग्रिल में। अच्छी तरह से लगाना है, नहीं तो लग जाता है। तो मैं इसको अच्छी तरह से लगाऊंगी। मेरा अच्छी तरह से बटर लगाना हो गया है। अभी मैं चिकन को इसमें रख दूंगी। मैं नीचे एक फ्राई पैन रखी हुई हूँ, क्योंकि जो मसाला है चिकन का वो नीचे गिरता है, तो माइक्रोवेव ज़्यादा गंदा ना हो इसलिए ये देना चाहिए। तो मैंने इसलिए एक नीचे ये रख लिया है। तो अभी मैं इसमें चिकन डालूंगी। मैं अभी इसमें चिकन को एक एक करके रखूंगी, लेकिन पहले मैं चिकन को अच्छी तरह से मसाला जो मैंने मिक्स किया है वो फिर से एक बार से अच्छी तरह से मिक्स कर लूंगी। तो मेरा मसाला अच्छी तरह से ऐसे करके मैं लगा लूंगी। मैंने कोई फूड कलर ऐड नहीं किया है। मैं अभी एक चिकन को उधर रखी हुई हूँ और एक दे दूंगी साइड में। अभी मैं इसको माइक्रोवेव में तंदूर के लिए मैं दे दूंगी, ग्रिल करूंगी। मैंने दे दिया। अभी मैं इसमें दूंगी ग्रिल में। ग्रिल में मैं दूंगी। मैंने ग्रिल में दिया 10 मिनट, मेरा कॉन्वेंशन है। तो 10 मिनट के बाद फिर मैं इसको निकाल के फिर इसके ऊपर बटर लगाऊंगी, मैं आपको दिखाऊंगी। मैंने ग्रिल ऑन करके फिर इसको 10 मिनट दे दिया, फिर दे के स्टार्ट किया। आपको भी फिर जब दूसरे तरफ देंगे आपको भी चेक करके उसको भी 10 मिनट या 15 मिनट देना पड़ेगा। मेरा अभी 2 सेकंड बाकी है। अभी मैं इसको निकाल के इसमें बटर लगाऊंगी। अभी मैं इसमें पूरा पीछे आगे दोनों साइड में मैं बटर लगाऊंगी इसको। फिर मैं 15 मिनट इसको दूंगी। अभी मेरा दोनों साइड बटर लगाना हो गया है। अभी मैं इसको फिर से 750 वाट के 15 मिनट में 15 मिनट्स दे दूंगी। मैं इसको 750 वाट में देके ग्रिल बटन प्रेस करके इसको मैं 15 मिनट के लिए छोड़ दूंगी कुक के लिए। लेकिन किसी किसी का अलग अलग ब्रांड का माइक्रोवेव है, आप प्लीज़ चेक कर लीजिएगा आपका कितना टाइम लगता है। तो आप चेक करके आपके हिसाब से आप दीजिएगा। मेरा अभी ये
मेरा 10-12 साल पुराना माइक्रोवेव है। मेरा पापा ने बर्थडे में गिफ्ट किया था मुझे, तो अभी भी बहुत अच्छे है, एक बार भी मैकेनिक को देना नहीं पड़ा। बहुत अच्छा माइक्रोवेव वर्लपूल का है मेरा। अभी हो गया है। ये देखिए मेरा पूरा रेडी हो गया है, पूरा एकदम यम्मी। बहुत अच्छा स्मेल आ रहा है, खुशबू बहुत अच्छा आ रहा है। मेरा तंदूरी चिकन रेडी हो गया है। मैं अभी इसको सर्व करूंगी। एक चीज़ देना इसमें बाकी है, मैं उसको देती हूँ। ये मेरा तंदूरी चिकन रेडी है। मैंने एक चटनी बनाई है, ये पुदीना धनिया पत्ता और दही से है, खट्टा वाला दही। तो ये मैं किसी और दिन शेयर करूँगी। ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनता है। और ये है मेरा तंदूरी चिकन। अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और जो फ्रेंड मेरे नए हैं मेरे चैनल देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। ये था मेरा आज का रेसिपी तंदूरी चिकन। बहुत टेस्टी बनी, आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। सबका घर में मैंने जो यूज़ किया, नॉर्मली सबका घर में ये रहते हैं। कस्तूरी मेथी, तो कसूरी मेथी जो होते हैं वो आपको शॉप पे मिल जाएगा क्योंकि अभी सभी जगह में वो मिल जाता है। और अगर वो नहीं देंगे तो भी चलेगा, लेकिन उसको देने से अच्छा खुशबू आती है। यही जो है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं पहले जो दिया था तंदूरी चिकन बिना ओवन की थे, वो भी बहुत ही अच्छा था। उसको भी ज़रूर ट्राई कीजिए और इसको भी ट्राई कीजिए। ठंडा का मौसम में अच्छे ही लगेंगे ये, आपको बना के खाएंगे तो अच्छा, गरम गरम खाना चाहिए। तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए और मेरा वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और जो फ्रेंड नए हैं प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रोज़ मेरा वीडियो देखिए। बाय बाय।